हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू आवर चैनल। आज हम आपको कफ एंड कोल्ड रिलीफ जिंजर चटनी बनाना बताने जा रहे हैं। अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे इस चैनल को देख रहे हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें। चाहे जितने भी पुरानी सर्दी ज़ुकाम क्यों ना हो, आप इसकी 2 से 3 डोज लेंगे और आपको असर खुद ब खुद दिखना शुरू हो जाएगा। तो चलिए अब शुरू करते हैं इसको बनाना। जिसके लिए जिंजर मैंने 100 ग्राम लिया है। उसको अच्छे से धो के छील के फिर उसका मैंने मिक्सी में पेस्ट तैयार कर लिया है। देखिए, पेस्ट बनने के बाद कुछ इस तरह से दिखने लगेगा। मैंने एक कढ़ाई ली है। कढ़ाई को गैस पे चढ़ा दिया है और फ्लेम को लो पे कर दिया है। अब इसमें मैंने शहद डाल दिया था। थोड़ा सा गर्म होने के बाद फिर मैंने ये पेस्ट इसमें डाल दिया। हमें इसको लो फ्लेम पे ही बनाना है। अब हम इसमें 4 लौंग, उसको बारीक कूट के हम इसमें मिला देंगे और इसको अच्छी तरीके से इसी तरह चलाते रहें। ये देखिए, लो फ्लेम पे हम इसको बना रहे हैं। और आपको हनी अगर कम लग रहा हो तो आप हनी इसमें और ऐड कर सकते हैं। ये देखिए, लो फ्लेम पे इसी तरीके से हमें पकाना है। हमें फ्लेम को ना मीडियम पे ले जाना है ना हाई पे ले जाना है और हमें इसे कंटिन्यूअस चलाते भी रहना है। फॉर बेस्ट रिजल्ट्स इसको आप लो फ्लेम पे ही पकाइए। ये देखिए, जिंजर चटनी बनकर एकदम तैयार हो गई है। और आपको जब भी इसको खाना हो आप इसको हल्का सा गरम कर लें, जिससे फ़ायदे बहुत अच्छे आएंगे। ये एक देसी नुस्खा है, इसको आप ज़रूर अपने घर में ट्राई करें। चाहे जितना पुराना सर्दी ज़ुकाम हो, इससे आपको 100% रिज़ल्ट मिलेगा ही मिलेगा। हमारी इस वीडियो के साथ लास्ट तक जुड़े रहने के लिए थैंक यू।